कि ये चिड़िया कितनी मूर्ख है, इतनी भीषण आग को ये चोंच में पानी भरकर कैसे बुझा सकती है। यही सोचकर वह चिड़िया के पास गया और बोला कि तुम मूर्ख हो, इस तरह से आग नहीं बुझाई जा सकती है। चिड़िया ने बहुत विनम्रता के साथ उत्तर दिया, मुझे पता है कि मेरे इस प्रयास से कुछ नहीं होगा, लेकिन मुझे अपनी तरफ से बेस्ट करना है। आग कितनी भी भयंकर हो, लेकिन मैं अपना प्रयास नहीं छोड़ूंगी। उल्लू यह सुनकर बहुत प्रभावित हुआ। जब कोई परेशानी आती है तो इंसान घबराकर हार मान लेता है, लेकिन हमें बिना डरे प्रयास करते रहना चाहिए। यही इस कहानी की शिक्षा है।